आराध्य पर ब्रह्म परमेश्वर योगीराज भगवान श्री कृष्ण के पावन श्री चरणों में मेरा शीर साष्टांग दंडवत प्रणाम। समस्त साधु संत महंत एवं सभी ऋषि परंपरा को मैं हृदय से वंदन करता हूँ। यूट्यूब चैनल के माध्यम से मुझे देखने वाले समस्त योग के आगंतुक, योग प्रेमी, सभी राष्ट्रभक्त और सभी छोटे बड़े बुजुर्ग सबको मेरा प्यार भरा वंदन। आज एक ऐसी व्याधि जिस व्याधि से इस दुनिया के करोड़ों लोग प्रभावित हैं, मैंने जिस व्याधि का नाम है शुष्क काश, सूखी खांसी, ड्राई कब्स। इससे योग, आयुर्वेद, प्राकृतिक चिकित्सा में क्या समाधान है, उसका 100% सटीक इलाज हम आज आपको बताएंगे। तो सिद्धासन, सुखासन, पद्मासन, वज्रासन, ब्रह्मचर्य आसन, किसी भी एक आसन में बैठ करके आपको करना है सबसे प्रथम उसका समाधान हेतु योग, क्योंकि योग के बिना तो किसी भी बीमारी का इलाज संभव ही नहीं है। तो सबसे प्रथम इस सूखी खांसी, जैसे देखिए चारों ओर बादल मंडरा रहे हैं, कहीं बाढ़ है, कहीं बारिश की हाहाकार मची है। जैसे ही थोड़ा भी क्लाइमेट चेंज हो जाता है, वेदर चेंज हो जाता है, तो बस कुछ लोगों की प्रतिकार शक्ति इतनी ज़्यादा कम होती है कि उनको तुरंत खांसी आने लगती है, या किसी किसी को सालों सालों से ये सूखी खांसी की दिक्कत होती है। ये व्याधि ऐसी है जिनकी पित्त प्रकृति बहुत ज़्यादा प्रधान होती है, या फिर कफ प्रधानता के कारण ये व्याधि आती है। किसी किसी की अन्न नलिका में या फिर किसी किसी की सांस नलिकाओं में अकड़न होती है, और उसके कारण ये बार बार सूखी खांसी की दिक्कत हम सब लोगों को आती है। तो इसके लिए हमें दोनों चीज़ों का ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है। क्या हमारा शरीर पित्त प्रकृति के कारण हमें सूखी खांसी आ रही है, या फिर कफ प्रकृति के प्रदान होने के कारण हमें सूखी खांसी आ रही है? तो हर व्यक्ति को अपना अपना तो समझ में आता ही है, ऐसा कुछ नहीं। अगर नहीं भी समझ में आया तो समझ लें। तो देखिए, सबसे पहले हम इसका समाधान देखते हैं, योग में इसका क्या समाधान है। योग में प्रथम हमें करना है भस्त्रिका प्राणायाम। हाथों की मुद्रा, कफ प्रकृति प्रधान है तो आप तीव्र गति से करें। हाई बीपी वाले तीव्र गति से ना करें, हृदय विकार वाले तीव्र गति से ना करें, इतना याद रखें। जिनको सर भारी होता है या फिर बहुत ज़्यादा सिर दर्द की बीमारी है, वो भी ज़्यादा तीव्र गति से भस्त्रिका ना करें, इतना याद रखें। हृदय विकार, हाई बीपी या फिर सिर में बहुत ज़्यादा पीड़ाएँ होना। वो सामान्य गति का प्रयोग करें, या फिर जिनकी बहुत ज़्यादा पित्त प्रकृति प्रधान है वो संत गति का चयन करें। संत गति में संत गति, सामान्य, मध्यम, जलद या फिर संत गति, किसी भी गति का चयन आप आपके व्याधि अनुसार करना। मैं बार बार कहता हूँ कि जो स्वस्थ है या फिर कफ प्रकृति से प्रधान है तो उनको तीव्र गति से भस्त्रिका प्राणायाम करना चाहिए। बस 1 मिनट कर ले, 2 मिनट करें, 3 मिनट। उसके बाद बहुत ज़रूरी है, बीच में जब आप थक जाते हो
तो भस्त्रिका के बाद में आपको करना है कपालभाति। दोनों ओर से हमें बीमारी के ऊपर अटैक करना है, टूट पड़ना है। श्वसन संस्था, रेस्पिरेटरी सिस्टम जो है हमारी, इस ट्रैक में, रेस्पिरेटरी ट्रैक में ही जब कुछ ना कुछ व्यवधान उत्पन्न होते तभी ये जो है सूखी खांसी की समस्या होती है। तो फिर कपालभाति करना। सामान्य, मध्यम या जलद, तीव्र, कोई भी गति का चयन आप कर लेना आपके हिसाब से। मैंने बता दिया, ये सामान्य हमने दिखा दिया, थोड़ा जलद भी दिखा देता हूँ। और हंसते मुस्कुराते करना। देश बंध चित्त से धारणा, धारणा सोच योग्यता मनसा। जिस भी व्याधि के लिए आप योग की साधना को अपना रहे हो, योग करते समय आपका पूरा ध्यान वही स्थान पर होना चाहिए। जैसे कि मैं अभी भस्त्रिका किया, जैसे कि मैंने अभी कपालभाति भी किया, तो सारा ध्यान मेरा, मैंने कहा रखा था रेस्पिरेटरी ट्रैक के ऊपर, श्वसन संस्था के अंतर ही मैंने पूरे ध्यान को अपने टिकाया। ऐसे बस हाई बीपी वाले, हृदय विकार वाले, और जिनका सिर भारी हो जाता है, सिर दर्द हो जाता है, वो लोग ज़्यादा तीव्र गति से ना करें, और हार्निया वाले भी ज़्यादा तीव्र गति से ना करें, जिनको हार्निया की समस्या है। तो ये हमने आपको दिखाया भस्त्रिका और कपालभाति। तीसरा जो प्राणायाम है वो इतना कारगर है, इतना कारगर है, बस आपको करते ही, जैसा ही वेदर चेंज हो रहा है, जैसे आपको लगा कि गले में खराश हो रही है या फिर थोड़ी सूखी खांसी की दिक्कत हो रही है, बस लक्षण, थोड़े लक्षण दिखे, तुरंत जो है आपको आपके बाएं नासिका को बंद करना है और दाएं नासिका से सांसों को धारण करना है। सूर्य भेदी प्राणायाम 10, 15, 20 सेकंड लगे या 30 सेकंड लगे सांस लेने में, थोड़ी देर तक सांस भरने के बाद में रुके रहे। अभ्यंतर कुंभक, पूरक के बाद कुंभक। कुंभक करने के लिए यथा शक्ति, यथा संभव, यथा अपने अपने सामर्थ्य के अनुसार करना। मैं तो 1-1 मिनट, 3-3 मिनट तक जो है कुंभक लगाता हूँ। बस आप 10-20 सेकंड कर लिए, 20-20 सेकंड कर लिए तो भी काफी है। और फिर रेचक करना लेफ्ट नोस्ट्रल से, दाएं से बार बार सांस को लेना। बार बार दाएं से लेना, संभव हो सके तो कुंभक करना। असंभव है, असंभव तो कुछ भी नहीं है, योग करने वाले को क्या असंभव है। मगर होते हैं कुछ लोगों को दिक्कत कि वो ज़्यादा देर तक सांस पकड़ के नहीं रख सकते, जी मचलता है, भय लगता है, और ऐसा लगता है कि बस मैं, अब मेरी जान निकल जाएगी। तो फिर लेना और छोड़ देना, बस इतना याद रखना, दाएं से लेना, बाएं से छोड़ना, दाएं से लेना, बाएं से छोड़ना, बस ये। भस्त्रिका करके थक गए कि कपालभाति करना, कपालभाति करके थक गए कि सूर्य भेदी करना, फिर कपालभाति करना, फिर भस्त्रिका करना, फिर कपालभाति करना, फिर सूर्य भेदी करना।
सूर्य भेदी प्राणायाम। हमारे शरीर की जो ऊर्जा क्षीण हो चुकी है, बस देखो ना, थोड़ा सा बारिश आ गई, मानसून आ गए, और फिर थोड़ा सिर गीला हो गया, थोड़े कपड़े गीले हो गए बारिश के कारण, बस तुरंत खांसी चालू, तुरंत सर्दी चालू। तो ऐसे लोग जो बार बार जो है उनका प्रकृति उनको जो साथ नहीं देती है, बस उनकी जो प्रतिकार शक्ति है वो कम रहती है। तो उन लोगों के लिए ये बहुत जरूरी बात मैं बताने जा रहा हूँ। भस्त्रिका कीजिए, फिर उसके बाद कपालभाति, फिर कपालभाति करके थक गए कि सूर्यभेदी प्राणायाम, फिर सूर्यभेदी करके थक गए कि ऐसे ये तीनों का कॉम्बिनेशन करना है। भस्त्रिका, कपालभाति, सूर्यभेदी, फिर सूर्यभेदी, कपालभाति, भस्त्रिका। ऐसे ही इसी क्रम से आप योग करना, कम से कम 20 मिनट और ज़्यादा से ज़्यादा 1 घंटे तक करना, या फिर उससे ज़्यादा भी कर सकते हो। तो आइए, अब मैंने आपको ये बताया कि योग में इसका क्या समाधान है। योग में ये 3 प्राणायाम इसका रामबाण समाधान है। अब मैं आयुर्वेद में इसका क्या समाधान है वो बताने जा रहा हूँ। आयुर्विद्या यश हमारी करोड़ों साल की जो परंपरा है ऋषियों की, 1,96,8,53,000 सालों की जो हमारी ऋषियों की जो परंपरा है, सबसे प्रथम मैं आयुर्वेद की परंपरागत दवाइयाँ आपके सामने रखने जा रहा हूँ। इस सूखी खांसी में, ड्राई कब्ज में सबसे कारगर होती है, सबसे सटीक दवा होती है सीतोपलादी चूर्ण। ले लेना आप 50 ग्राम सीतोपलादी चूर्ण, 50 ग्राम दौड़ा दिया। फिर उसके अंदर डाल देना आप टंकन भस्म। टंकन भस्म 10 ग्राम डालना। फिर गोदम की भस्म डालना 10 ग्राम। गोदम की भस्म 10 ग्राम, 5 से 10 ग्राम आप मिला सकते हो। अबरक भस्म 5 से 10 ग्राम इसमें मिला है। तो ये लगभग आपकी 70 से 80 ग्राम दवा हो गई। इन सारी दवाइयों को बढ़िया तरीके से मिक्स कर लेना, मिला लेना, और मिला करके इसमें से सुबह और शाम, यानी प्रातः सायं, आप खाली पेट 1 ग्राम, आधा से 1 ग्राम दवा शहद से या गर्म जल से, यानी हल्के गुनगुने जल से, या फिर इस मलाई से आप चाट लेना। 70 से 80 ग्राम दवा मैंने बताया, उनको बढ़िया तरीके से मिलाना है। और फिर एक ग्राम दवा माने आधा चम्मच या 1/4 चम्मच, जो हमारा टेबल स्पून होता है, भोजन का जो चम्मच होता है, आधे चम्मच से थोड़ा सा कम, या फिर आधे चम्मच का आधा हिस्सा आप शहद के साथ में, मलाई के साथ में, या गर्म पानी में मिला करके आप सुबह, दोपहर, शाम 3 बार भी ले सकते हो। उसके बाद खाना खाने के बाद में आपको लेना है लक्ष्मी विलास रस, त्रिभुवन कीर्ति रस। 2 गोली आप सुबह शाम, यानी प्रातः सायं भोजन के बाद में ले लेना, या फिर एक गोली का सेवन दिन में 3 बार कर लेना। बच्चे है तो एक गोली दे देना, और वयस्क है, युवा है तो 2 गोली दिन में 3 बार भी ले सकते हैं। बीमारी के विशेष कितनी ज़्यादा आपको बीमारी की तीव्रता है, उसी हिसाब से आप दवाइयों का सेवन करना, या आपके आसपास में जो भी वैद्य होंगे उनसे सलाह लेकर के आप ये दवाइयाँ ले लेना। दवाइयाँ तो यही है पारंपरिक हमारे उपचार पद्धति में। या फिर दिन भर चूसने के लिए सबसे बढ़िया दवा होती है आयुर्वेद में कंठ अमृत। पतंजलि
योग विद्यापीठ दिव्य फार्मेसी के माध्यम से ये गोली आज पूरा तहलका मचा दिए है पूरे विश्व में। कंठामृत 2-2 गोली दिन में 3-4 बार में चूस लेना। कंठामृत आपकी ये सूखी खांसी से आपको छुटकारा मिल जाएगा और गले में भी आपको इतना बढ़िया स्वर तंत्र हो जाएगा, आपकी साफ सुथरी आवाज भी आ जाएगी। कंठामृत, अगर कंठामृत आपको कहीं उपलब्ध ना हुई तो फिर आप पारंपरिक किसी भी पंचरी के यहाँ या फिर आयुर्वेद के किसी भी दुकान पे आपको वो मिलेगी, जिसका नाम है विशेष लवंगादि वटी और खदीरादि वटी। ये एक एक गोली या 2-2 गोली का आप अपने मुंह में रख के उसको चूसना। कंठामृत भी चूसना है, मगर वो दिन में 2-2 गोली 3 से 4 बार चूसनी है। और ये जो मैंने अभी लवंगादि वटी और खदीरादि वटी जो बताई, ये एक एक गोली आपको दिन में 3 बार चूसनी है। इससे आपको सूखी खांसी में तुरंत राहत मिल जाएगी। तो आइए अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ प्राकृतिक चिकित्सा में इसका क्या समाधान है। प्राकृतिक चिकित्सा में सबसे अच्छा, देखो ये ठंडा गरम स्नान, मैंने पूरे शरीर को भी हम हल्के ठंडा पानी सिर के ऊपर से डाल सकते हैं, उसके बाद में गर्म पानी डाल सकते हैं, उसको बोलते हैं ठंडा गरम स्नान। उसके बाद एक होता है जैसा ऐसा तौलिया ले लेना, ये तौलिया है ठंडे पानी गीला कर लेना और पीठ के बल लेटना और वो ठंडा यहाँ ऐसा रख देना, ठंडा तौलिया। और उसके बाद में वही दूसरा तौलिया गर्म पानी का ले लेना, उसको थोड़ा हल्का सा निचोड़ लेना ताकि आपको सहन भी हो। फिर ऐसे तौलिया को आप अपने पेट के ऊपर रखना, माने ठंडा गरम ऐसा समान मात्रा में। 1 मिनट अगर आपने ठंडे से पेट की सिकाई कर ली तो फिर 1 मिनट आप गरम इसे करना। 2-2 मिनट किया जाता है प्राकृतिक चिकित्सा में। उसके बाद ऐसा 2-3 बार करना, मगर दोनों अलग अलग तौलिए होने चाहिए आपका, ठंडे के लिए अलग, गरम के लिए अलग, बराबर। एक जो होता है बाष्प स्नान, अभी ये बाष्प स्नान स्थानीय बाष्प स्नान होता है, छाती को भी जो है स्टीम दी जाती है, गले को भी स्टीम दी जाती है, उसको स्थानीय बाष्प स्नान कहते हैं। दूसरा होता है बंद कमरे में बाथरूम में जो है विशेष स्टीम बाथ होती है, जिससे स्टीम स्नान माने बाष्प स्नान पूरे शरीर से, हमारे रोम से जो है पूरी कचरा बाहर निकल जाएगा, पसीना आ जाएगा, उससे बाष्प स्नान भी कहा जाता है। प्राकृतिक चिकित्सा में दूसरी एक सबसे अच्छी चिकित्सा होती है कि जल नेति। तो जल नीति का वीडियो इसके पहले हमने यूट्यूब के ऊपर डाला है, तो आप देख लेना। तो जल नीति भी उसमें बहुत बढ़िया कारगर होती है। और सबसे अंत में बताने जा रहा हूँ, अगर कुछ भी ना कर सके तो गर्म पाद स्नान माने जो कुछ लोग जो है गर्म पानी से नहाते हैं, जैसे हम लोग तो नहीं नहाते, ठंडे पानी से नहाते हैं, मगर जो लोग गर्म पानी से नहाते हैं या फिर जिनको ये सूखी खांसी की समस्या है, उनको क्या करना है, जितना गर्म पानी आप नहाने के लिए लेते हो उतना ही गर्म पानी आप लेना और उस बाल्टी में अपने दोनों पैर डुबा करके कम से कम 5 मिनट से लेकर के 10-15 मिनट तक पैर को पानी में डुबो करके बैठ जाना। और उस टाइम पे फिर आप प्राणायाम भी कर सकते हो, कपालभाति कर सकते हो, भस्त्रिका कर सकते हो, सूर्यभेदी प्राणायाम कर सकते हो, जैसे मैंने आरंभ में प्राणायाम बताया आपको। और जब आपके ये दोनों पैर जब गर्म पानी में होते हैं तो उस वक्त ऐसे ठंडे पानी का माने ठंडा तौलिया ठंडे पानी से गीला किया हुआ
फिर आप ऐसे आपके माथे के ऊपर, सिर के ऊपर रख देना और फिर दोनों पैर आप बाल्टी में या टब में छोड़ के बैठ जाना और बस उसी में ही अपना प्राकृतिक चिकित्सा भी हो रही है, योग भी हो रहा है। सूर्य विधि मैंने तो देखा आज तक, जो लोग कपालभाति ठीक से नहीं कर सकते, जो लोग भस्त्रिका करने के लिए भी जिनके पास शक्ति नहीं है, बस हमने लेटे लेटे उनको जो है सूर्य भेदी प्राणायाम करवाया है और इस सूखी खांसी से उनको 100% उनको छुटकारा दिया है। पतंजलि चिकित्सालय आपके आसपास कहीं भी हो सकता है, पतंजलि मेगा स्टोर हो सकता है, या फिर पतंजलि आरोग्य केंद्र हो सकता है। जहाँ भी पतंजलि चिकित्सालय है, पतंजलि की सेवाएं पूरे विश्व में आज परम पूज्य स्वामी जी महाराज के दिशा निर्देशानुसार, परम पूज्य आयुर्वेद शिरोमणि आचार्य श्री के दिशा निर्देशानुसार चलती है। बस मैं आपसे हाथ जोड़ करके करबद्ध प्रार्थनाएं करता हूँ कि अंग्रेजी दवाइयाँ कम करना, योग, आयुर्वेद और प्राकृतिक चिकित्सा का सहारा लेना और इस पूरे विश्व को, 800 करोड़ लोग हैं पूरे विश्व में, हमें सबको योगमय जीवन प्रदान करना, प्राकृतिक चिकित्सा का ये शंखनाद पूरे विश्व में करना है। तो आइए, आज मैंने आपको बताया कि आप सूखी खांसी, ड्राई कफ्स, शुष्क काश से कैसे निजात पा सकते हैं। तो कई सारे बातें हमने आपको बताई। तो फिर आगे मिलता हूँ अगले वीडियो के लिए। बस लास्ट में एक चीज़ मैं बता दे रहा हूँ कि सूर्य स्नान भी कर लेना, हाँ, सूर्य स्नान, क्योंकि ये मेरे बोलते बोलते छूट गया था। सूर्य स्नान, उगते हुए सूरज में कपड़ा उतार करके ऐसे पूरे नंगे बदन हो करके सूर्य का स्नान लेना, क्योंकि 80 से 90% लोगों के शरीर में आज विटामिन डी की कमी है, B12 की कमी है और उसी के कारण ये बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है। तो चलिए, ज़्यादा वीडियो लंबा ना हो, आइए तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। ओम शांति शांति शांति।